जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? तो भी ठीक है। वो काफ़ी देर के बाद मेरी वीडियो आ रही है आपके पास। इंशाल्लाह इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। और इंशाल्लाह नई वैरायटी है मोटर बाइक के हवाले से, और काफ़ी देर बाद आ रही है। एक तो इसकी वजह ये थी कि इसलिए नहीं चल रही थी, मेरे मोबाइल में थोड़ा मसला हो गया था, उसकी वजह से काफ़ी देर बाद ये आ रही है। तो एक नई आइटम है, आ जाइए मोकी प्रो में है। 5 लेंस है, ये एलईडी है वाइट येलो की और डॉल्फिन के साथ। होलसेल में मुनासिब कीमत में है। जिस बाइक को भी चाहिए वो हमारे व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं इसमें व्हाट्सएप का नंबर डाल दूँगा। होलसेल में जिसको एक चीज़ चाहिए वो या तो लाहौर में या करीब हो, तो हम तो ऑनलाइन नहीं करवाते क्योंकि होलसेल हमारे पास इतना टाइम नहीं होता। एक पीस मान ले मुश्किल हो जाती है बेचने के लिए। तो किसी दोस्त के कोई दोस्त हो यहाँ तो वो आके लेके जा सकते हैं, वो आके टीसीएस करवा सकते हैं। इसमें एक रंग देख लें, लाइट बहुत तेज़ है, अच्छी लाइट है। ये वाइट येलो है और ये वाइट वाली है। ये वाइट येलो इकट्ठी है और ये फ्लैशिंग है साथ, और ये रेड ब्लू है साथ वोल्फन में। और हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नई वीडियो बर वक्त मिलती रहे। ओके, अल्लाह हाफिज़।